ना पाए वञ वो न पर लो सब पर ओए पर रे को ना हटा पर इथे नहीं गए ओए गाल सुनो पर रे को ना हटाए सुअर अगो खणन शिकारी सुअर पीछे आयो सीधा बोला सुअर आला पे सुअर नहीं ए इकू ना त्रोड़ो ए चुट्टा पीछे हटा वैसे हाँ वे क्यों किधे पेरे न अगा में ना पाए अगा जाना अगा भाई जन असा उन्हें खड़े थे सुअर बिल्कुल लगे और जबरदस्त सुअर है बिल्कुल चंगा ही दे आगे उनका शुगर किए बनते टक वाले जरे शिकारी सारे वहां सवाल ना सफर करें पराना तुड़ा सुअर पीछे हट से पराना तुड़ा खुदा दा नाम है सुअर चंगा सुअर है पराना तुड़ा पे हकीकत गाली वे इकट्ठे ना थी के गलो अगा पीछे थी के सुअर गिरने के लिए मुंह करे सी जवाना तू थई रावी थई सुअर पीछे हट से हां ख्याल करे सुअर चंगा है भी शिकारी हो बेच कुछ पेवो यार सुअर पीछा ना फटे हैं क्या मैडम शाबाश शिकारी शाबाश इमे परहा जा भरो कशे कहनी छोटी कूंद सारी है यार क्यों डरते वते वे मियां मखदूम अख्तर साहब तशरीफ की दियानन भाई जान अपना शिकार नाल टुरदे वदन ते अपना शिकारी विच छोलो पर दिती वदन स्वर्गीय अग्गा गए अल्लाह जानते किदे गए गिद्दड़ है या सुअर ये कन्फर्म कहनी निजरदा समझ भी चंगा वेंदा आई भाई यार असा दू बंदा कट्ठे डिठे यार मकसद आ करदा है एरी थाओ ए जेरी विला पई या ए जेदा कुत्ता नहीं खड़ा ए थाओ गए सुअर अगू से गए शाबाश शिकारी शाबाश शाबाश जवाना शाबाश पिछले बार तो सुअर कटे हुण मेहनत मरना वधे भजन डिठे वे शिकारियों को बिल्कुल जबरदस्त खूबसूरत वक्फे नाल परा भरी वदन बेहतरीन परा भरी वदन और देखो तरतीब रखी वदन इतों सुअर दी बात तक नहीं सुअर अगा जिथे आसी हथे आसी
कीर्ति हां ये गुड़ मंगोई आखिरी लेवल पे अच्छा सदेंदी है शाबाश जंगल दी मास्टर अच्छा हाँ